चेंज होने लगी। Lenovo ਦਾ ਭਾਜੀ ਲੈਪਟਾਪ ਆ ਤੇ ਕਸਟਮਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹਦੀ ਰੈਮ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰਨੀ ਆ। ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਈਏ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੇ GB ਰੈਮ ਹੈ ਇਹਦੀ, 4 ਫਿਰ ਮੈਂ GB ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਸਿੰਪਲੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਰੈਮ ਇਹਦੀ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ। 4 GB रैम ਠੀਕ है। ਹੈ। ਇੰਟਲ i3 11th ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਹੈ ਤੇ 4 GB ਰੈਮ ਆ। ਸੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਸ਼ਟ ਆਊਟ ਕਰ ਤੇ ਰੈਮ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰ ਦੀ ਇਹਦੀ। टर्न बाई टर्न सारे स्क्रू खोलने हैं पहले ਇਹਦੇ। सो इतों देखो खोलना जिमें ਇਹਨੂੰ ਮੜਾ ਜਿਹਾ नॉर्मली जस्ट परे ਨੂੰ कर देना और इसको देख सकते हो वेरी इजी, कुछ नहीं करना भाई, बहुत सिंपल है। दैट्स इट। मेक श्योर कि सारे पेज है ना जो स्क्रू है वो निकल चुके हों पहले, वो खोलने ज़रूरी है। कुछ नहीं है, उदा ही है, जस्ट चुक दे। दैट्स इट। सो सबसे पहले भाई इसका ओए बैटरी भाई सबसे पहले इसकी बैटरी दिखा दे कनेक्टर कितना है यार। कनेक्टर को पीछे को कर देना और ये कनेक्टर जो है ना डिस्कनेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद इसकी रैम पे शील्ड लगी होती है, उसको रिमूव करना है। ऊपर को उठाना है इसको, साइड को नहीं उठाना है, ऊपर को। हाँ ऊपर को उठाओ यार। दैट्स इट। सो इसमें जो 4 GB रैम लगी ना वो भाई ऑन बोर्ड है, ठीक है, फिक्स है, उसको हम निकाल नहीं सकते। और ये हम नई रैम इंस्टॉल कर रहे हैं, 4 GB और है DDR4, ठीक है। और ये तो ख़राब है यार, ख़राब है तो। सो बैटरी प्लग इन करेंगे, ढक्कन को बाद में लगाएंगे, पहले टेस्ट कर लेंगे कि बाकी ये रैम सपोर्ट कर गई है या नहीं कर गई है। थोड़ा सा ध्यान, जब खोलेंगे थोड़े से ध्यान से, क्योंकि बॉडी टूट सकती है भाई इसकी। रुक गया, वेट कर इधर नख जाना कोई नहीं। रैम चेंज हुई आपे ऑन होए, हौसला रख। कोई नहीं, हाँ चलन रहा फैन चल रहा है यार, चल जाती है। जे रैम सही हुई तो फिर कोई इशू नहीं होना। बस थोड़ा सा टाइम लेता है भाई ये रैम डिटेक्ट करने के लिए। सो वेट करना है, पेशेंस रखने हैं। ऐसा नहीं है कि जस्ट निकालो और दोबारा लगा दो, चाहे रैम चेंज कर लो कि ये चली नहीं है। थोड़ा सा वेट करना है। ना कर इतना यार, ठीक है। रैम चेक करा पहला। ठीक है भाई, 8 GB हो चुकी है। सो शट डाउन करेंगे और इसका ढक्कन को अच्छी तरीके से लगा देंगे जैसे पहले लगा हुआ था। चलना शील्ड लगा दे भाई ऊपर, फिर से शील्ड को लगा देना है। ये शील्ड होती है, इसको डस्ट से बचाने के लिए होती है भाई, ठीक है। ओके, और इसके स्क्रू को कसते रहा, इतना ही है, इतना ही है।
ये लास्ट पेज है भाई, दैट्स इट। ऑन करके चेक कर लेंगे एक बार फिर से और कस्टमर को दे देंगे। ओके, सो थैंक यू।